आप सभी मित्रों का मेरे इस चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। दोस्तों, आज मेरी गाड़ी के एक टायर में फिर से दिक्कत आ गई है, क्योंकि मैं कल ही जैसे कि गाड़ी को गैरेज लेके गया था, वहाँ काम करा के आया था, फिर से गाड़ी के टायर में दिक्कत आ गई। चलो अब देखता हूँ, इस काम को मैं खुद ही करता हूँ। चलो आप लोग वीडियो को पूरी देखते रहो, होता है नहीं होता है ये काम, देखते हैं। थोड़ा बन गया। बंद कर दो। मुन्नू, जा पंप ले आ। चलो, इस टायर ने अच्छी खासी वर्जिश तो कराई थी मेरी। चलो आखिरकार काम हो ही गया। इसका ये काम भी मेरा यहीं पर हो गया पूरा। तो दोस्तों, करते हैं आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त। फिर मिलते हैं अपनी एक और नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।